नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका एसएस मार्केट न्यूज़ में। और आज भी फिर ज़बरदस्त धमाका। जी हाँ दोस्तों, ज़बरदस्त 100% की एक्यूरेसी, बहुत ही गजब का प्रॉफिट। आज भी बैंक निफ्टी के टारगेट सक्सेसफुल, बैंक निफ्टी ऑप्शन के टारगेट सक्सेसफुल, निफ्टी के टारगेट सक्सेसफुल, निफ्टी ऑप्शन के टारगेट सक्सेसफुल, और इंडियन एनर्जी एक्सचेंज IEX के टारगेट सक्सेसफुल। ज़बरदस्त कॉल दोस्तों आपको दी गई थी। जो कॉल एक्टिव नहीं हुई है वो आपको रिजेक्ट यहाँ पे करा दी गई है। और जो जिस कॉल में आपको यहाँ पे प्रॉफिट बन रहा था लेकिन टारगेट नहीं आ रहे थे, तो उसको आपको एग्जिट करा दी गई है प्रॉफिट में। और किसी कॉल को आपको यहाँ पे कोस्ट भी एग्जिट करवाई है। तो यहाँ पे सुबह से देख लेते हैं, 10:11:28 पे पहली कॉल गई थी। बैंक निफ्टी का जो 37,700 का सी ऑप्शन 375 से टारगेट दिया गया था 420-470 के टारगेट के लिए, टारगेट सक्सेसफुल। बैंक निफ्टी का देख सकते हैं 37,850 से करंट से इसको बाई करना, 37,850 ब्रेक करते ही और 950 के टारगेट रखे थे, टारगेट सक्सेसफुल। ज़बरदस्त टारगेट इसने दिए है। IEX को इसको सेल करवाया था 238 के टारगेट के लिए, 238 का टारगेट भी कंप्लीट, 235 का टारगेट भी कंप्लीट, 235 तक ही फिसला है। तो ज़बरदस्त मुनाफा यहाँ भी। इंडसइंड बैंक का यहाँ पे सेल का टारगेट यहाँ पे दिया, लिस्ट कोई मैंने प्रॉफिट में इसको एग्जिट करवाया इंडसइंड बैंक को। एक्सिस बैंक की कॉल आपको यहाँ पे ये एक्टिव ही नहीं है, ये इसको मैंने आपको नीचे लिखा हुआ आएगा कि इसको क्या करवाया, एग्जिट करवाया इसको। SBI की कॉल आपकी यहाँ पे ये भी एग्जिट रही है, क्योंकि ये भी एक्टिव नहीं रही है। इसको बाई हुए 520 जाना था, लेकिन 520 के ऊपर ये नहीं निकला। 11:32 के बाद में आप चार्ट उठा के देख सकते हैं। निफ्टी की कॉल यहाँ पे देख सकते हो दोस्तों, निफ्टी की कॉल 17,500 की कॉल यहाँ पे दी गई थी। 270 के टारगेट के लिए, 300 के टारगेट, 306 का इसने हाई लगाया है, 300 प्लस 235। ज़बरदस्त मुनाफा निफ्टी की कॉल में। निफ्टी की अगर कॉल की बात करें 17,695 से 17,730, 760 के टारगेट के लिए 760 प्लस निकला है। ज़बरदस्त मुनाफा निफ्टी की कॉल में। तो 1 बाय 1 यहाँ पे देख सकते हैं, ज़बरदस्त मुनाफा यहाँ पे देख सकते हैं निफ्टी, बैंक निफ्टी, निफ्टी ऑप्शंस और IEX की कॉल में। तो 100% की एक्यूरेसी दोस्तों, सारी कॉल आप भी पा सकते हैं फ्री के अंदर, लाइफ टाइम फ्री के अंदर। दी गए लिंक से आप स्टॉक में अकाउंट ओपन कीजिए। अगर वहाँ पे आप ट्रेडिंग करते रहते हैं तो स्क्रीनशॉट दोस्तों मुझे भेज दीजिए, ताकि आपको लाइफ टाइम फ्री सर्विस मिल सके। दोस्तों दूसरी तरीके से आप यहाँ पे ज्वाइन हो सकते हैं बिना आप स्टॉक में अकाउंट ओपन करवाए भी। एक छोटी सी गाइडलाइंस फॉलो करके दोस्तों आपको ऐड कर लिया जाएगा। मुझे व्हाट्सएप नंबर पर आप हाई लिख के ज्वाइन हो सकते हैं। बाय बाय दोस्तों, जय हिंद, जय भारत।